वेलकम टू अनदर एक्साइटिंग वीडियो विद बोमियो। बोमियो ने आज बहुत ज़्यादा मेरे को काटा है। बोमी शैतान हो गया है। हाँ, कितना प्यारा लग रहा है बोमियो। वाह गाइस, आप लोग मैसेज करते हो इनको अब केज में रखते हैं ऐसे वैसे, ऐसा नहीं है। ये बाहर सरवाइव नहीं कर पाते। एक दिन उड़ के गया और बिल्कुल वो गेट के पास ऐसे छुप गई थी, चुन चुन उड़ के गई थी। इसलिए जो है ये घर में ही रहते हैं, घर में रूम में। और इनको बाकायदा हम लोग फ्लाई करवाते हैं और ये फ्लाई भी करते हैं। और इस बैकग्राउंड पे कितना प्यारा लगेगा, ठीक, उस पे ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना। वाह बोमी, यू लुक सो प्रीटी। से थैंक यू। ड्रेस कैसे नाइस है। अच्छा है। कौन सा नाइस है? ये वाला, ये सीधा दिखाते, ये नाइस है। दिस वन और दिस वन, ये देखो, ये कितना नाइस है ना मम्मी। है ना मम्मी? की चीज पसंद आती है ना मम्मी? मम्मी यू आर सो क्यूट। ओह माय गुडनेस।